मित्रों, जय श्री राम, जय श्री महाकाल। मैं ललित मुरारी अपने सनातन सेवक चैनल में आप सबका फिर से आज हार्दिक अभिनंदन स्वागत करता हूं। 3-4 दिनों से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा हूं, इसके लिए माफ़ी चाहता हूं, क्योंकि कुछ ज़रूरी कार्य में लगा हुआ था। आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर के आप लोगों के सामने आया हूं। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं, जो लोग रात में कई बार ऐसी समस्याएं होती है कुछ लोगों को कि रात में खर्राटे बहुत लेते हैं, ना तो खुद सो पाते हैं ना दूसरे को सोने देते हैं। ऐसी परिस्थिति में उन लोगों को चाहिए कि खर्राटे को वो समाप्त करे, लेकिन दवाइयाँ ले लेकर भी वो उसको ठीक नहीं कर पा रहे हैं। तो उसके लिए आपको एक बहुत ही देसी शुद्ध नुस्खा, जो कारगर सिद्ध होने वाला है, वो नुस्खा मैं आपको बताने जा रहा हूँ। उसका एक बार आप प्रयोग ज़रूर कीजिएगा। मुझे विश्वास है कि बहुत से लोगों के खर्राटे उससे ठीक भी हुए हैं और आपके भी खर्राटे ज़रूर ठीक होंगे। आपको करना क्या है कि पंसारी की दुकान से आप 40 ग्राम मुलट्ठी लेकर के आइए और 20 ग्राम काली मिर्च और 2 ग्राम क्रिस्टल मेंथोल, जिसको पीपरमेंट बोलते हैं, वो ले आइए। इन सबको अच्छी तरह से कूट फीस लीजिए। कूट फीस करके तीनों को मिला करके एक एयर कंटेनर डिब्बे में इसको बंद कर लें, चाहे वो शीशी का हो, शीशे का हो या किसी का भी हो, उसमें बंद कर लें। और रात को सोने से पहले एक चुटकी आपको एक कटोरी में उसको डाल लेना है। साथ में आधा चम्मच शहद कि उसमें मिलाया जा सके शुद्ध। अगर देसी मधुमक्खियों का हो तो और भी अच्छा है, नहीं तो डाबर जैसी कंपनियों के, कई पतंजलि जैसे कंपनियों के शहद भी आ रहे हैं मार्केट में, वो भी आप ले सकते हैं। एक चुटकी में आपको आधा चम्मच शहद मिला करके उसको खाना खाने के बाद में आधा 1 घंटे बाद में उसको चाट लेना है और हल्का गर्म पानी पी लेना है और फिर सो जाना है। फिर कुछ खाना पीना नहीं है। कुछ दिनों बाद आप देखेंगे कि आपके वास्तव में खर्राटे में बहुत सा फ़र्क पड़ गया है और खर्राटे आना बंद हो गए हैं। तो आप इसको मेरे नुस्खे को एक बार आजमा करके देखें और क्या परिणाम रहता है मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। मेरा अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइबर मेरे चैनल को भी कर लें जो मित्र नए जुड़ रहे हैं, और वीडियो को आगे से आगे शेयर करें ताकि और लोगों के भी ये वीडियो काम आ सके। आज इतना ही, कल फिर नए वीडियो में आपसे मुलाकात करेंगे। हाँ, अगर जो भाई मेरा वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ फेसबुक पेज को भी फॉलो करना ना भूलें। आप सबकी अति कृपा होगी। जय श्री राम, जय श्री महाकाल। आपका दिन शुभ हो।